नमस्कार दर्शक बंधु शुभ सकाळ चलतु आज सकाळर गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे नजर पकाइबा ता पूर्व समस्ते चैनल को सब्सक्राइब करने सहित नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर रखु एवं आपण केउ जिल्लारू हमर वीडियो देखुचंती कमेंट माध्यम रे जणांतु। तेबे चलतु आजिर खबर उपर नजर पकाइबा। आजिर प्रथम खबर असिस्टेंट प्रोफेसर ऑनलाइन आवेदन अवधि बढ़िला सूचना जारी कला ओपीएससी। राज्यर 3टी इंजीनियरिंग कॉलेज रे ग्रुप ए पदरे असिस्टेंट प्रोफेसर को नियुक्ति दिया एने ओडिशा लोकसेवा आयोग बा ओपीएससी पक्षरु पूर्व विज्ञप्ति प्रकाश पाइथिला। पूर्वर ऑनलाइन आवेदन अंतिम तारीख एप्रिल 26 तारीख रही बेले एबे ताहा मे 10 तारीख पर्यंत वृद्धि कर जाइछि। परवर्ती खबर आईएमएफ पक्षरु आसिला खुशी खबर। भारतर विकास हार 6.5 नुहे 6.8% करबा नै पूर्वानुमान। दिनक दिन भारत अर्थनीति क्षेत्र में आगक बढ़वे लगी। यही परिस्थिति रे अनेक समय विश्वस्तरीय संस्था मान भारत अभिवृद्धि को नहीं आकलन करिथांती। तेबे एहा मध्यरे भारतर अर्थनीति को नहीं अंतर्जातीय मुद्रा पांठी आईएमएफ पक्षरु पूर्वानुमान करा जाइछि। परवर्ती खबर वीआईपी को रामनवमी रे नो एंट्री। एही तारीख पर करि परिबे रामलला दर्शन। रामनवमी पई सजई होइछि अयोध्या नगरी। आलोकमाला रे सुसज्जित राम मंदिर। रामलला प्राण प्रतिष्ठा बेले अनेक मान्यगण्य व्यक्ति उत्सव रे शामिल होइतिले, किंतु रामनवमी अवसर रे मंदिर ट्रस्ट पक्षरु या उपरे रोक लगा जाइछि। वीआईपी व्यक्ति विशेष को रामनवमी परे अर्थात एप्रिल 19 पर आसवा को अनुरोध करा जाइछि। परवर्ती खबर जाजपुर जिला बारवाटी छक अंचल एक यात्रीवाही बस ओवरब्रिज तलू खसवा घटना 5 जन व्यक्ति प्राण हरैथिबा खबर पाई मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक गभीर दुख प्रकाश करिसेंती। शोक संतप्त परिवारवर्ग को गभीर समवेदना जणाइबा सह मृत व्यक्ति मानकर निकटतम आत्मीय निमंते 3 लाख टंका लेखे अनुकंपामूलक सहायता राशि घोषणा करिसेंती। परवर्ती खबर केजरीवाल को सुप्रीमर झटका। जरूरी शुणाणी करने को मना कले खंडपीठ। 29 परवर्ती शुणाणी। परवर्ती खबर 23 जाए बढ़िला कविता न्यायिक हेफाजत अवधि। परवर्ती खबर गणशिक्षा विभाग पक्षरु डिजिटल व्यवस्था को गुरुत्व। पेपरलेस विभाग एणिकी पिलांकु मिलिबो ई मार्कशीट। राज्य स्कूल और गणशिक्षा विभाग सीबीएसई ढांचा को अनुसरण करने बेले डिजिटल व्यवस्था को गुरुत्व देछि। परीक्षा परिचालना एवं परीक्षा फल प्रकाश डिजिटाइजेशन व्यवस्था को कार्यकारी करने को विभाग पक्षरु निष्पत्ति नेछि। सीबीएसई जेपरी पेपरलेस व्यवस्था प्रचलन करी 5 छात्र छात्री को ई मार्कशीट प्रदान करुछि, सही व्यवस्था लागू करने को गणशिक्षा विभाग पक्षरु ब्लूप्रिंट प्रस्तुत करिछि। परवर्ती खबर एणिकी एक्स रे पोस्ट पई देबाकू पड़िबो टंका। एलन मस्क प्रथम एक्स रो देयमुक्त सेवा आरंभ कले एवं ब्लूटिक देय आधारित कले। ब्लूटिक पूर्वरु मागणारे उपलब्ध थिला एवं एथिपा किछि शर्त थिला। मालिक हेबा परे एलन मस्क सत्तावली परिवर्तन करी ब्लूटिक को देययुक्त कले। एबे एलन मस्क नूतन व्यवहारकारी पई एक बड़ योजना प्रस्तुत करिसेंती। से कहिसेंती जे एक्स रो नूतन उपभोक्ता को पोस्ट करिया पई किछि टंका देबाकू पड़िबो एवं यह एक सामान्य राशि हेबो। तेबे ए देय केते हेबो ता से कहि नांती। परवर्ती खबर उच्च शिक्षानुष्ठान रो एकाडेमिक कैलेंडर अनुकरण करने को यूजीसी रो निर्देश। उच्च शिक्षा अनुष्ठान रो एकाडेमिक कैलेंडर सठिक भाव में अनुसरण करने को यूजीसी रो निर्देश। एने समस्त महाविद्यालय एवं विश्वविद्यालय को निर्देश देछि। सेहीपरि वर्षकर हेबाकु थिबा समस्त कार्यक्रम को तालिकाभुक्त कराजिबो, जेपरिक क्लास आरंभ, परीक्षा, छुट्टी समय एवं सेमिस्टर तथ्य आदि अनेक कार्यक्रम तथ्य रहिबो। परवर्ती खबर 2024 साधारण निर्वाचन पूर्व जनसाधारण को नहीं डेली एक सर्वे करिछि, जो सर्वे 64% लोक चाहूचंती नरेंद्र मोदी पुनर्बार प्रधानमंत्री हुअन्तु बोली। परवर्ती खबर प्रबल खरारे सिझुछि सारा ओडिशा। या सह राज्यर अनेक स्थान में पारद उपरमुआ हेबा सह तापमात्रा 40 डिग्री अतिक्रम करिछि। ताती बढ़िबा सह ग्रीष्म प्रभाव नहीं 14 जिला को येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। से जिलागुड़िक ହେଲା केन्दुझर, मयूरभंज, भद्रक, बालेश्वर, केन्द्रापड़ा, कटक, खोर्धा, जगतसिंहपुर, ढेंकानाल, जाजपुर, नयागढ़, कंधमाल, कोरापुट, मालकानगिरी को पाणीपाग विभाग पक्षरु येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। परवर्ती खबर आज प्रथम थर पर 74,000 टंका पार करिछि 24 कैरेट सुना। सेहीपरि 22 कैरेट सुनार मूल्य 68,000 टंका निकटतर होइछि।
आज भुवनेश्वर में 24 कैरेट सोनार मूल्य 10 ग्राम पिछा 980 टंका महंगा हो 74,130 टंका होईछि। सेहीपरि 22 कैरेट सोनार मूल्य 10 ग्राम पिछा 900 टंका वृद्धि घटी 67,950 टंका होईछि। परवर्ती खबर बोर्ड परीक्षा पास करुनथिबा छात्र छात्रींक पई खुशी खबर। एणिकी फेल हेले भी से विद्यालय जाई पाठ पढ़ी पारिबे एवं तांको एडमिशन दिया जिवो। एथिपाई खास व्यवस्था करा जिवो एवं रेगुलर स्टूडेंट को परी क्लास अटेंड करने को अनुमति मिलिबो। एथिरे फेल हेबा परे पाठपढ़ा छाड़ी देउथिबा छात्रंक संख्या ह्रास पाइबो बोली आशंका करा जाउछि। परवर्ती खबर उत्तराखंडर विश्व प्रसिद्ध चारिधाम यात्रा पाई तारीख घोषणा होईछि। चलित वर्ष 10 मई चारिधाम यात्रा आरंभ होईछि। एथिपाई सोमवार ठारू ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया आरंभ होईछि। रजिस्ट्रेशन आरंभ होबार 2 घंटे 4000 ऊर्ध्व लोक रजिस्ट्रेशन कर सारी। परवर्ती खबर द्वितीय स्थान में ओडिया पुओ अनिमेष प्रधान। यूपीएससी सिविल सर्विस परीक्षाफल मंगलवार रे प्रकाश पाई। 2024 आईएएस फलाफल अनुଯାयी आदित्य श्रीवास्तव टपर रही। द्वितीय स्थान में ओडिया पुओ अनिमेष प्रधान रही। तृतीय स्थान में डी अनन्या रेड्डी। चतुर्थ स्थान में पीके सिद्धांत राजकुमार अछंती। परवर्ती खबर बासहीन को एक बासगृह जोगाई देवाको नाना योजना कार्यकारी करुछंती केंद्र सरकार। प्रधानमंत्री आवास योजना माध्यम एभली लोकंक सुविधा जोगाई दे जाउछि। किंतु एबे भी एभली एक परिवार रही जेउठी लोकंको रहबा पय घरटे मध्य मिली पारु नाही। याको दृष्टि रखी आरंभ होइछि नुआ योजना। एही योजना ग्रामांचल समेत सहरांचल बा सहर उपकंठरे रहुतबा परिवार को सुविधा जोगाई दिया जिवो। एही योजना रे हिताधिकारी को घर तैयारी जगह भी जगह उपरे पक्का घर तैयारी करने को प्रोत्साहन देउछंती सरकार। प्रधानमंत्री आवास योजना रे हिताधिकारी जगह नथिले मध्य योजना रे संपृक्त परिवार को जगह जोगाई दि जाउछि। तेबे जन आवास योजना सहर और ग्रामांचल रे रहुतबा बासहीन परिवार समस्यार समाधान भाव एही योजना घोषणा करा जाइछि। जगह पई एही योजना 1,30,000 टंका जोगाई दिया जाउछि। परवर्ती खबर आज आपण स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रे फिक्स डिपोजिट टंका विनियोग करी लक्ष लक्ष टंका रोजगार करि परिबे। चलित वर्षर प्रथम त्रैमासिक पाई मध्य बहुत भल सुधार प्रदान करिछि एसबीआई। जदि आपण स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रे फिक्स डिपोजिट टंका विनियोग करंती तेबे सुधार पंजी विनियोग अवधि अनुଯାयी भिन्न होइथाय। जदि आपण एक वर्ष पाई एसबीएफडी योजना रे विनियोग करंती तेबे आपण को 6.8% सूद हार रे सुविधा दिया जाउछि। यह व्यतीत जदि आपण 2 वर्ष अवधि एफडी योजना रे विनियोग करंती तेबे आपण 7% सूद हार रो लाभ दिया जाउछि। एवं जदि आपण 3 वर्षर एफडी योजना रे विनियोग करूछंती तेबे आपण को 7% सूद हार रो लाभ मिलिबो। 5 वर्षर एफडी विनियोग रे 6.75% सूद सुविधा मिलिबो। जदि आप 7 वर्षर एफडी को निवेश करती तो आपण को 6.50% सूद हार मिलिबो। परवर्ती खबर सरकारी चाकरी आशायी आसी एक खुशी खबर। ओडिशा वैषयिक शिक्षा और तालीम निर्देशालय डीटीईडी अधीन में असिस्टेंट ट्रेनिंग ऑफिसर एटीओ को नियुक्ति दिज्व। एने ओडिशा कर्मचारी चयन आयोग ओपीएससी तरफ पूर्वर विज्ञप्ति प्रकाश पाइथिबा बेले एबे आवेदन प्रक्रिया आरंभ होईछि। तेबे चलित वर्ष जनवरी मास पहला सुधा प्रार्थींकर शिक्षागत योग्यता 21 रु 38 वर्ष मध्य रहिबा आवश्यक। एप्रिल 14 रु मे 15 तारिख मध्य ऑनलाइन पंजीकरण करा जिवो। परवर्ती खबर एबे आसिला लेबर कार्ड को नै एक बड़ अपडेट जो मिलवाक जाउछि कार्डधारी को टंका। कौन से खबर जानिबा ता पूर्व आपण क्यों जिले आम वीडियो देखुंत कमेंट करंतु एवं आपण पाखरे लेबर कार्ड अच्छी कि नहीं कमेंट करंतु। दर्शक बंधु श्रमिकों पई बहुत गुड़ी योजना कार्यकारी करुचंती केंद्र सरकार। आउ एई योजना गुड़िक विषय अधिकांश लोक जानि नथिबारु यार लाभ उठै पारु नाहंती। किंतु सरकार द्वारा श्रमिकों को दिया लेबर कार्ड द्वारा एबे सरकार देवाको जाउचंती 3,500 टंका। ता पूर्व आपण जदि आपणकर लेबर कार्ड अपडेट करिनांती ताहले आज ही अपडेट करिनंतु नहले आगको आसुथिबा योजना गुड़िकरु आपण वंचित होई पारंती। परवर्ती खबर रविवार दिन खोला रहिबो सरकारी ऑफिस संध्या 7टा पर्यंत काम करिवे कर्मचारी। 2024 लोकसभा निर्वाचन हेतु सारा देश में आचरण विधि बलवत्तर रही। प्रथम पर्याय भोट एप्रिल 19 रु आरंभ होब। ए संपर्क में प्रस्तुति जोरसोर चली।
साधारण निर्वाचन को दृष्टि रखी समस्त राज्य में सरकारी कर्मचारी एवं अधिकारी छुट्टी बातिल करा जाइछि। निर्वाचन ड्यूटी थिबा कर्मचारी माने कलेक्टर को बिना अनुमति रे छुट्टी नहीं पारिबे नहीं। ए संपर्क में निर्देश मध्य जारी करा जाइछि। ए समय एक बड़ अपडेट सामना को आसी जेमुतिरे कहा जाइछि जे सरकारी कार्यालय खोला रहिबो। सेहीपरि रविवार एवं छुट्टी दिन में मध्य ऑफिस रे सब कार्य करिवे कर्मचारी। परवर्ती खबर द्वादश पास करथिले सरकार देबे 1500 टंका। रोजगार संगम योजना रे बेकार युवक युवती को मासकू 1000 रु 1500 टंका जगाई दि जाउछि। तेबे केवल चाकरी न मिलिबा पर्यंत ए प्रोत्साहन राशि बा उक्त राशि जगाई दिया जिवो। चाकरी मिलिबा परे उक्त रोजगारक्षम हेबा परे ए राशि प्रदान करा जिवो नाही। परवर्ती खबर ओडिशा महिला को आर्थिक सहायता जगाइबो बीजेपी। बांटिब 1000 टंका। दलर स्टार टेरोजी डबल इंजिन सरकार आसिले प्रति महिला को मिलिबो 1000 टंका। विशेषज्ञ कहले बीजेडी एसएसडी महिला भोट काउंटर रे बीजेपी आनीपरे नुआ योजना। मध्य प्रदेश निर्वाचन रे बीजेपी बाजी मारी पारे लाडली बहन योजना रही बेस बड़ भूमिका। सेहीपरि छत्तीसगढ़ में महिला सहयोग राशि निर्वाचन में बीजेपी सफलता को बेस सहायक होता। जो बीजेपी सरकार आसिले प्रति मास 1000 टंका पर्यंत सहायता देवा भली योजना आनीपारे राज्य बीजेपी। एने राज्यर बीजेपी इस्तार रे होई पारे घोषणा। परवर्ती खबर कर्मचारी एक बड़ खबर अच्छी। सेमानंकर अवसर बयस 3 वर्ष वृद्धि करा एथपाई प्रस्तुति आरंभ होईछि। अवसर बयस वृद्धि पर एक ड्राफ्ट मध्य प्रस्तुत करा जाइछि। एहा सहित कर्मचारी माने अनेक गुरुत्वपूर्ण सुविधा पाइबे। ए प्रस्ताव कैबिनेट बैठक रे रखाजिबो। सेटारे अनुमोदन पाइबा मात्र यह कार्यकारी हेबो। वास्तव में उत्तर प्रदेश सरकार मेडिकल एवं स्वास्थ्य सेवा कैडर अधीन में डाक्तरों अवसर बयस वृद्धि करने को निष्पत्ति नहीं। सेमानंकर अवसर बयस 3 वर्ष वृद्धि पाइबो। परवर्ती खबर सरकारी विद्यालय रे पढ़ुवा पिलामानक पई आसीछि एक खुशी खबर। शीघ्र सेमानकु दिया जाउतबा मध्याह्न भोजन नूतन बासन रे परिवेषण करा जिवो। विद्यालय रे छात्र छात्रींकर संख्या एवं चाहिदा अनुसार नूतन बासन किणवाक विभाग निष्पत्ति नेछि।